सर्दी, खांसी, गला खराब, अक्सर मौसम चेंज होने पर ऐसी समस्याएं बनी रहती है और ऐसी समस्याओं को हम घर पर ही कैसे ठीक कर सकते हैं। आपको एक लहसुन की कली लेनी है, उसे आप छील लीजिए और थोड़े से पानी में उसे उबाल लीजिए। जब आप उसे उबालेंगे तो वो बिल्कुल सॉफ्ट हो जाएगा। फिर उसे आप थोड़ा सा क्रश कर लीजिए, उसे कूट लीजिए। फिर उसकी बराबर मात्रा में ही उसमें हमने हनी ऐड कर देनी है और उसे आप चाट चाट के खा लीजिए। जब आप ऐसा करेंगे, आप दिन में 2 बारी करिए और 2-3 बारी करने के बाद ही आपको फ़र्क नज़र आएगा ज़मीन आसमान का। मेरी ऐसी और वीडियोज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। थैंक यू।